FNR केसरी। यह गाड़ी आगे से आवाज़ कर रही है, जब जंप ले रही है तो आवाज़ कर रही है। देखिए कैसे आवाज़ कर रही है, ये आवाज़ आ रही है और इधर से आ नहीं रही। इधर शॉकर में से आवाज़ आ रही है। अब हम इस शॉकर की रिफिल चेंज करेंगे। पहले व्हील लूज करेंगे। यह देखिए यह आवाज़ है। व्हील बाहर निकालेंगे। व्हील को हटाने के बाद सबसे पहले 12 नंबर का यह ब्रेक लाइन का पाइप हटाएंगे। यह देखिए यह शॉकर से अटैच है तो इसलिए खोल रहे हैं हम। 17 नंबर के दोनों बोल्टों को खोलेंगे। यह शॉकर के 17 नंबर के दोनों बोल्टों को खोलेंगे। दोनों बोल्टों को खोलने के बाद ऊपर के नट खोलेंगे, शॉकर के ऊपर वाले नट। यह देखिए दोनों बोल्टों को खोलने के बाद दोनों बोल्टों को बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद बोल्टों को अब ऊपर से खोलेंगे। यह दोनों नट खोलेंगे 12 नंबर के। यह देखिए शॉकर के दोनों नट को खोलेंगे, दोनों साइड के नट को खोल देंगे। खोलने के बाद दोनों नट को, एक नट हमने खोल दिया है, दूसरा खोल लिया और शॉकर नीचे को जा रहा है। शॉकर को जरा सा ऊपर को उठा लेंगे हाथ लगा के। ये देखिए ये ऊपर को उठा लिया है। यह देखिए दोनों बोल्ट हमने नट खोल दिया है। यह देखिए शॉकर को हमने निकाल लिया। यह देखिए शॉकर की रिफिल ख़राब हो गई है। अब हम इसकी रिफिल नहीं डालेंगे। यह देखिए गैब्रियल कंपनी की है। यह रिफिल यह शॉकर लगाएंगे इसमें, गैब्रियल कंपनी का। यह देखिए शॉकर रिफिल चेंज करने के लिए यह स्प्रिंग टूल है जो दबाने के है। यह देखिए स्प्रिंग दबा रहे हैं, फिर यह वाला नट खोलेंगे। इसके बाद में दूसरी रिफिल लगाएंगे। यह देखिए शॉकर का नट खोल रहे हैं। शॉकर के अंदर 5 नंबर की हल्की यूज होती है अगर शॉकर घूमता है तो अंदर से। यह देखिए यह शॉकर का बूट खराब है, यह भी नया डालेंगे। यह देखिए शॉकर को अब भरेंगे। देखिए शॉकर का बूट नया लगा है। यह देखिए शॉकर का बेरिंग भी जाम है, यह भी नया लगाएंगे। यह देखिए यह नया बेरिंग है, यह लगाएंगे, ये पुराना है। यह शॉकर माउंट भी दूसरा लगाएंगे नया। यह शॉकर माउंट भी दूसरा लगाएंगे नया। यह देखिए सीनियर कंपनी का। यह देखिए यह प्लेट है। यह देखिए नया बेरिंग लगा दिया है। यह बेरिंग है, उठा दो। यह शॉकर माउंट, यह नट लगा रहे हैं। इसको कसने के बाद यह कंप्लीट होगा। यह स्प्रिंग टूल खोल रहे हैं।
यह देखिए सोकर अब हम गाड़ी में लगाएंगे। यह देखिए सोकर अब हम गाड़ी में लगाएंगे। देखिए गाड़ी में लगाएंगे। यह देखिए सोकर लगाएंगे। यह देखिए अब सोकर के नट लगाएंगे। हल्के हल्के से लगा लेंगे, नीचे से हाथ लगा कर रोका हुआ है। अब दूसरे वाला लगाएंगे। यह देखिए सोकर को ऊपर से अच्छे से कस के फिर नीचे से लगाएंगे। दोनों साइड के बोल्टों को अच्छे से टाइट करेंगे। दोनों साइड के बोल्टों को अच्छे से टाइट करेंगे। यह देखिए ये अच्छे से टाइट कर दिया है बोल्ट दोनों। इसके बाद हम नीचे से लगाएंगे। यह देखिए सोकर के बोल्ट लगाएंगे हम। अब दूसरा वाला बोल्ट लगाएंगे, नीचे वाला। यह देखिए दोनों बोल्टों को लगाने के बाद दोनों को अच्छे से कसेंगे। यह देखिए दोनों बोल्टों को अच्छे से टाइट करेंगे हम। फिर इसके बाद ब्रेक लाइन पाइप लगाएंगे, यह वाला। यह देखिए एल्टामी से हम इस टाइट कर रहे हैं बोल्टों को। यह देखिए दोनों बोल्टों को अच्छे से टाइट कर दिया हमने। इसके बाद ब्रेक लाइन पाइप लगाएंगे। यह देखिए ब्रेक लाइन पाइप लगाएंगे। यह देखिए बोल्ट हमने यहाँ कर दिया। इसके बाद व्हील लगाएंगे। यह देखिए अब व्हील लगाएंगे। यह देखिए टायर को अच्छे से कसने के बाद अब इसकी गाड़ी को बॉडी को दबा के देखेंगे अब भी चूं चूं की आवाज़ आ रही है या नहीं। सोकर डाउन करेंगे। अब सोकर को डाउन करेंगे, जंप लेंगे। यह देखिए अब गाड़ी आवाज़ नहीं कर रही। यह सोकर ख़राब था और सोकर हमने चेंज कर दिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें व बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारा नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे।